हेलो एवरीवन, मैं हूं भविता और वेलकम है आपका टेक सपोर्ट विद भविता। तो आज हमें रिक्वेस्ट मिला है एक कस्टमर की तरफ से कि मेन वेयर हाउस से सब वेयर हाउस में स्टॉक कैसे ट्रांसफ़र करना है और उसको कैसे मेंटेन करना है। बहुत सिंपल है। डीजीओर में एक फीचर है स्टॉक ट्रांसफ़र का। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद डैशबोर्ड से साइड मेनू के अंदर जाके स्टॉक ट्रांसफ़र पे क्लिक करूँगी। यहाँ पे मैं कोई भी डेट सेलेक्ट कर लूँगी और आज की डेट बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगी। उसके बाद मैं सीरियल की स्कैन करूँगी तो मेरा स्टॉक ट्रांसफ़र हो जाएगा एंड मुझे यहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो इतना सिंपल है स्टॉक ट्रांसफ़र।